नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं मेन डोर की कि अपना दरवाज़ा किस तरह का डिज़ाइन करवाएं CNC में, किस तरह का आजकल चल रहा है लेटेस्ट डिज़ाइन। तो आज हमारे वीडियो में जो भी डिस्कशन होंगे, आज सिर्फ दरवाज़ा जो अपने घर का दरवाज़ा होता है, मेन डोर होता है, उस पर आज हमारा सारा डिस्कशन होगा आज के वीडियो में। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हम घर कहीं पर भी लेते हो, चाहे अपार्टमेंट में लेते हो, चाहे बंगला लेते हो, चाहे ज़मीन से बनाते हो, किस तरह का भी हम घर लेते हैं, सबसे इम्पोर्टेंट हमारे लिए होता है डोर, कि वो डोर कैसा डिज़ाइन का हो, उस पर साधारण डिज़ाइन चले या CNC डिज़ाइन चले, किस तरह का थीम हो। तो सबसे घर की शुरुआत हमारी दरवाजे से ही होती है, वो हमारा एंट्रेंस होता है और वो ही सबसे खूबसूरत होना चाहिए। तो आजकल दरवाजे में कैसा है कि CNC डिज़ाइन बहुत चल रहा है, जैसे आपका फ्लावर हो गया, डीपिंग हो गया, ग्रू हो गया, उस पर मोल्डिंग्स हो गए, बहुत तरह तरह के डिज़ाइन हैं, या कोरियन का ग्रिल हो गया, एक्रेलिक का ग्रिल हो गया, MS का ग्रिल हो गया, SS का ग्रिल हो गया, जिस तरह का भी आपका डिज़ाइन हो, दरवाजे में हम डिज़ाइन लेते ही हैं, वो कंपलसरी है। दरवाजे में हम बहुत तरह का डिज़ाइन ले सकते हैं। आपको वीडियो में मैं फ़ोटो दिखाऊंगा किस तरह के आपको दरवाजे में डिज़ाइन ले सकते हैं। तो दरवाजे का बहुत सारा स्कोप है डिज़ाइन में। अभी आपको मैं बताता हूँ कौन सा डिज़ाइन में कौन सा दरवाज़ा बनवाना है, कैसे बेस्ट रहेगा। एग्ज़ाम्पल के तौर पे एक समझिए कि अभी आपको आपके दरवाजे में आर पार कटिंग करवाना है, जियोमेट्रिक बॉक्सेस करवाने हैं, तो आपका दरवाज़ा फ्लश डोर में भी चलेगा, उसके ऊपर लेमिनेट ले सकते हैं दोनों साइड, और आपका प्लाई भी चलेगा, उसके दोनों साइड लेमिनेट ले सकते हैं, विनियर ले सकते हैं, जिस तरह का भी आपके आर्किटेक्ट ने रखा हो कि हमको विनियर में जाना है कि लेमिनेट में जाना है, तो उस तरह का भी आप करवा सकते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट है CNC कटिंग का। तो CNC कटिंग में आपका ओल्ड डिज़ाइन हो जाएगा, चाहे जियोमेट्रिक हो, फ्लावर हो, ग्रूविंग हो, वेव्स टाइप हो, ओल्ड टाइप डिज़ाइन। अभी आप समझिए कि जैसे आपको दरवाजे में 3D डिज़ाइन बनवाना है, जैसे कुछ पिरामिड हो या बॉक्स हो, एम्बोस टाइप डिज़ाइन हो, जो उठा हुआ दिखे हमको दरवाजे पर। आजकल आपको दिख जाएगा, पिंटरेस्ट पे भी देख सकते हैं आप, तरह तरह के 3D डिज़ाइन है। तो ओल्ड डिज़ाइन पॉसिबल है CNC कटिंग में। अभी जैसे आपको 3D डिज़ाइन करवाना है, तो 3D डिज़ाइन के लिए आपको दरवाज़ा HDF में बनवाना पड़ेगा, उसके ऊपर आपका 3D डिज़ाइन हो जाएगा। फिर उसके बाद डीको PO जो भी आप सेट चाहते हो वो सेट में आपका हो जाएगा। अभी बहुत लोग दरवाजे में ग्रिल करवाना पसंद करते हैं, जैसे MS हो गया, SS हो गया, कोरियन हो गया, एक्रेलिक हो गया, तो वो भी हो जाएगा। तरह तरह की डिज़ाइन है, जाली दरवाज़ा जिसको हम बोलते हैं, जाली दरवाज़ा। जैसे अभी आपने कोरियन में सोचा हो तो 12x48 का साइज़ हो, 18x48 का साइज़ हो, जिस प्रकार का भी आपका दरवाजे का साइज़ हो, तो दरवाजे में उसी प्रकार का आप ग्रिल भी ले सकते हैं। बीच में आपका कटिंग हो जाएगा, फिर कोरियन का, एक्रेलिक का, MS का, SS का, जो भी ग्रिल आप चाहते हो वो ग्रिल आप ले सकते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट हमारे लिए दरवाज़ा ही होता है घर के डिज़ाइन में, कि घर में जब हम शुरुआत करें तो लोगों का अट्रैक्शन भी हमारे दरवाजे से ही होता है, शुरुआती घर के दरवाजे से ही होता है। तो दरवाज़ा हमारा एकदम खूबसूरत दिखे, उसके लिए आजकल CNC डिज़ाइन एकदम लेटेस्ट है, आज के टाइम का, पुराने टाइम का नहीं है कि अपने लकड़े में बनवा लिए सीधा सीधा, उस पर नक्काशी करवा दिए रखवा दिए। तो लेटेस्ट आजकल हमारा जो है CNC को है। तो CNC में आप किसी भी तरह का डिज़ाइन करवाना चाहते हो दरवाजे के लिए, ओल्ड डिज़ाइन है अवेलेबल है, जियोमेट्रिक, पैरामेट्रिक, जिस तरह का भी आपने सोचा हो कि हमको दरवाजे में इस तरह का डिज़ाइन करना है, तो ओल्ड डिज़ाइन आपका CNC में हो जाएगा। लेकिन कोई भी डिज़ाइन करवाने से पहले सबसे इम्पोर्टेंट है कि दरवाज़ा, जैसे आपने सोचा हो कि दरवाज़ा हमको ऐसा डिज़ाइन करवाना है, तो सबसे पहले आप डिसाइड कर लीजिएगा कि हमको वो दरवाज़ा किस में बनवाना है। बहुत बार ऐसा होता है कि हम डिज़ाइन सोच लेते हैं कि ऐसा बनवाना है, लेकिन दरवाज़ा हम वैसा नहीं बनाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल समझिए आपने सोचा हो कि दरवाज़ा हमको
3D बनवाना है, लेकिन आपने दरवाज़ा फ्लश डोर में बनवा लिया है, तो वो फिर पॉसिबल नहीं हो पाता है 3D डिज़ाइन बनना फ्लश डोर में। तो सबसे हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि आप जो भी डिज़ाइन बनवा रहे हैं उसमें सबसे इम्पोर्टेंट है कि आप दरवाज़ा फिर आपको उसी मटेरियल में लेना पड़ेगा। ग्रिल बनवा रहे हैं तो फिर आपका फ्लश प्लाई चल जाएगा, 3D बना रहे तो आपका फ्लश नहीं चलेगा, तो प्लाई चल जाएगा, लेकिन 3D भी इम्पोर्टेंट रखता है, क्योंकि आप प्लाई में 3D डिज़ाइन करवाएंगे तो प्लाई का जो लेयर होता है वो 3D में फिर पता चलने लगेगा, फिर उस पर डीको नहीं होगा, फिर पीओ होगा। अगर आपका एम्बोस टाइप डिज़ाइन है, प्योर जो अपना वॉल पैनल पे 3D चलता है उस टाइप का डिज़ाइन है, तो उसके लिए फिर आपको HDF में ही आना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका पीओ हो पाएगा, वरना फिर प्लाई के दरवाजे में पीओ नहीं हो पाता है। नहीं तो फिर अपना सिंपल दरवाज़ा है, लेमिनेट करवा लिया, आर पार कटिंग करवा लिया, थ्रू आउट कटिंग करवा लिया, वो बेस्ट है। तो दरवाज़ा अपना सबसे मेन होता है कि अपने को दरवाजे के डिज़ाइन कैसा जाना है, कैसा नहीं जाना है। अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट हो, कोई कन्फ्यूज़न हो दरवाजे के डिज़ाइन को लेकर, तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं कोशिश करूंगा पूरी जवाब देने को। आपके कोई भी कन्फ्यूज़न को दरवाजे से रिलेटिव या मटेरियल से रिलेटिव किसी भी तरह का अगर कोई कन्फ्यूज़न है, डाउट है, तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। मैं आपके कोई भी क्वेश्चन को या कोई भी डाउट को पूरी कोशिश करूँगा जवाब देने का। ऐसे ही आप मेरे चैनल को देखते रहिए। CNC कटिंग से रिलेटिव, होम इंटीरियर से डिज़ाइन से रिलेटिव किसी भी प्रकार का कन्फ्यूज़न हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं, और प्लीज़ चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों में शेयर करें जो इंटीरियर डिज़ाइनर हो या कुछ घर का करवाना चाहते हो, तो उनसे हमारे चैनल को उनको शेयर करें। थैंक यू।